हेलो गाइस, मैं हूं सुदामा हकीम। मैं एक प्राचीन समय से इस जंगल में रह रहा हूं। ये देखिए वियावान जंगल है पूरा। यहाँ पर मैंने एक ऐसी जड़ी बूटी खोज निकाली है जिसे खाने से खांसी का जो रोग है, जो मर्ज है, वो जड़ से खत्म हो जाता है। तो गाइस, अगर आपको ये दवा चाहिए तो मैं डिस्क्रिप्शन में यहाँ की लोकेशन डाल दूंगा। आप आए, वीडियो को शेयर करें, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को और ज्यादा से ज्यादा लाइक करें गाइस। मेरे चैनल आईडी है सुदामा 0107 पक पक पका पक। तो मैं अब जड़ी बूटी बनाने जा रहा हूँ गाइस। चल ठीक है, मैं तुझसे बाद में बात करूंगा। बैठ जा बैठ जा। वो तुम्हारी वीडियो देखी थी मैंने इंस्टाग्राम पे। बहुत खांसी से परेशान हूँ, मुझे दवाई दे दो। अरे क्यों नहीं, ये लो। आ करो। अरे हकीम साहब, मैं ठीक तो हो जाऊंगा ना? अरे क्यों नहीं यार, इतने बड़े बड़े। हकीम साहब, जिस लोंडे को कल खांसी की दवाई दी थी ना, वो मर गया।